आइए जानते हैं मॉन्स्टर बैलून को रोड रोलर से फुलाने पर क्या होगा। क्या यह पूरी तरह फूल पाएगा या फूट जाएगा। आइए जानते हैं। ये एक्सपेरिमेंट इंडिया के पॉपुलर यूट्यूबर क्रेजी XYZ द्वारा किया गया। क्रेडिट भी उन्हीं को जाता है कि बैलून को रोड रोलर पर लगा दिया गया है और रोड रोलर स्टार्ट हो गया है। फूले तब तक आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ। देखिए दोस्तों, बैलून फूलने लग गया है। दोस्तों देखिए, बैलून रोड रोलर से फूल रहा है और बड़ा हो रहा है और अब ये बहुत बड़ा हो गया। अब ये फटने वाला है, फट गया।